जो आंटी सफाई करने आती है उनको भी बोला आप देख लेना झाड़ू में मिल जाए कहीं तो, पर मिली नहीं। मतलब गायब। मिस्टर इंडिया खत्म। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। ऐसी हो गई है कि मिली ही नहीं भाई। कैसे हैं भाई लोग? कल के लाइव स्ट्रीम में मैंने आपको बताया था कि रेज आउट हो गया था 3 दिन पहले। मैं 14th को एक्चुअली वैलोरेंट खेलते खेलते, और मैंने कीबोर्ड में बहुत ज़ोर से हाथ मारा था जिसकी वजह से इसकी सारी कीज़ बाहर निकल के आ गई थी। लाइव स्ट्रीम पे वो है भी, अगर वो नहीं देखा है तो पहले वो जाके देख के आओ, फिर मैं आके बात करता हूँ। It was at this moment that he knew. He fucked up. ठीक है, आपने देख लिया होगा वो। तो सारी कीज़ निकल गई थी, मेरा वेब कैम यहाँ से नीचे गिर गया था। एंड जब मैच के बीच में फिर मैं सिर्फ कीबोर्ड जोड़ रहा था 6 राउंड तक, तो सारी कीज़ तो मुझे मिल गई, बस एक की नहीं मिली जो थी ये नमपैड की नंबर 6 की। ये मुझे मिली ही नहीं, कहाँ गई? मैं 2 दिन से ढूंढा इसको, नहीं मिली। तो क्या करता फिर? ऐसे तो चला नहीं सकता। नमपैड में बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ मेरे आर्किटेक्चर वर्क में भी और गेमिंग के टाइम भी, मतलब नमपैड की आदत है मुझे। तो इसलिए फिर मुझे ऑर्डर करना पड़ा ये। ये है कॉर्सर का, ये कीबोर्ड कॉर्सर का, ये भी कॉर्सर का ही की सेट्स है। डबल पीवीटी है, डबल शॉट पीवीटी कीज़ हैं ये। सेम कीज़ है जो इस कीबोर्ड के साथ आती हैं, जस्ट वाइट है। एंड ब्लैक मुझे मिली नहीं। अमेजोन पे मैंने सर्च किया था, ऑफ मार्केट मैंने चेक नहीं किया। यूएस के अमेजोन पे मैंने देखा था, तो वहाँ पे से मैं सोच रहा था कोई फ्रेंड आया तो उससे मंगा लूँ, बट वहाँ पे भी वाइट ही था, ब्लैक नहीं मिला मुझे। एंड वहाँ पे ज़्यादा एक्सपेंसिव था, यहाँ पे मुझे सस्ता पड़ रहा था, तो मैंने यहीं से ये मंगा लिया। एंड ये मेरे पास आ गया था आई गेस 15th को। हाँ 15th को आ गया था मेरे पास इवनिंग तक। तो ये है। अब इसके अंदर इसको मैं चेंज कर लेता हूँ की कैप सारे इसके, और फिर आपको दिखाता हूँ कि आखिर ये कैसा लग रहा है। साथ ही साथ मैंने अपना जो ये माउस पैड है ये भी चेंज कर लिया। पहले ये भी मेरा स्टील सीरीज़ का था, अभी मैंने ये रेड गियर का लिया है। इसके दो वेरिएंट आते हैं, एक स्पीड और एक आता है कंट्रोल वेरिएंट। मैंने दोनों मंगाए हैं ताकि मैं दोनों टेस्ट आउट कर सकूं और आपको भी एक उसका रिव्यूज़ बता सकूं कि माउस पैड में क्या डिफरेंस है एंड कौन सा आपको लेना चाहिए। मैं स्पीड वाले से स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैं हाई DPI पे खेलता हूँ थोड़ा सा, एंड मुझे जल्दी फ्लिक्स करने होते हैं। तो इसलिए मैं स्पीड वाले से ट्राई कर रहा हूँ कि स्पीड वाला बेटर रहेगा मेरे लिए या फिर कंट्रोल वाला। तो दोनों में डिफरेंस, मैं कुछ टाइम के लिए इस पे खेलूँगा, कुछ टाइम के लिए उस पे खेलूँगा। देन मैं आपको एक बेटर रिव्यू दे पाऊँगा कि कौन सा आपको जाना चाहिए डिपेंडिंग ऑन योर प्ले स्टाइल। तो ये एंड मैं ये एक बार की साइज लगा देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कैसा इसका एक आउटलुक मिल रहा है। वाइट एंड ब्लैक थीम हो जाएगा मेरा कीबोर्ड। एंड इससे मुझे ये भी एक आइडिया आया है कि अब मैं नेक्स्ट जो पीसी बिल्ड करूँगा वो वाइट एंड ब्लैक करूँगा। अपग्रेड करना है थोड़े टाइम में, कब करता हूँ वो देखते हैं, टाइम बताएगा। बट हाँ, जब भी करूँगा तो वाइट एंड ब्लैक करूँगा ताकि एक थीम मैं जनरेट कर पाऊँ अपने नए सेटअप के लिए। तो ये मैं स्टार्ट कर देता हूँ ये सारे की कैप्स लगाना। एंड इसके अंदर क्या क्या आता है वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर आती हैं ये दो क्या बोलते हैं, फोम के कह सकते हैं केसिंग इन बटन्स के लिए। तो ये सारी हैं हमारे 60% लेआउट, मतलब एंटर से लेके इधर तक टैब तक की कीज सारी। एंड जो दूसरे वाला है इसका सेम, उसके अंदर है आपकी एंड पेज अप, नमपैड की कीज, और एक टूल है। ज़्यादातर मैकेनिकल कीबोर्ड के साथ आता है ये टूल कीज़ निकालने के लिए। तो ये भी वाइट है, मेरे पास ब्लैक पड़ा है जो कीबोर्ड के साथ आया था, एंड दिस वन इज़ वाइट, ये मेरे को इसके साथ मिला है। तो ये यूज़ करते हैं जनरली कीज़ निकालने के लिए। तो इसी को यूज़ करके मैं सारी एक एक करके की निकालूंगा, एक एक करके लगाता रहूँगा। कीबोर्ड से निकाल के इधर डालता रहूँगा और यहाँ से कीबोर्ड में डालता रहूँगा ताकि वापस वो अरेंज हो जाए। और कभी मुझे इन फ्यूचर फिर से मैं ऐसी कोई हरकत करूँ कि मैं कीए उड़ा दूँ, तो मेरे पास ब्लैक का सेट रहेगा, मिक्स एंड मैच करके कुछ कर लूँगा यार। मतलब पता नहीं, अब मैं बार बार तो खरीद नहीं सकता, एक्सपेंसिव चीज़ है ये।
लगभग 3,500 कुछ का पड़ा है मुझे, बट ठीक है, क्या कर सकते हैं। आ, करना पड़ता है भाई। बट एक डिफरेंस है कि ये जो कीज साथ में आई थी कीबोर्ड के, ये थोड़ी लूज हैं, ये बहुत जल्दी बाहर आ गई थी। मतलब जैसे मैंने मारा पहले, जो ये भी मेरा रिप्लेस होके आया था कीबोर्ड, बीच में ख़राब हो गया था। ये मेरा वो कीबोर्ड नहीं जो मैंने बाय किया था, मतलब एज इन बाय तो यही किया था K95 ही, बट ये इसकी RGB में कुछ दिक्कत आई थी, रिप्लेस हो गया था। रिप्लेसमेंट में नया ही मिला था मुझे, बट क्वालिटी जो रिप्लेस हो गया है कीबोर्ड और जो स्टार्टिंग मैंने जो ख़रीदा था उसमें बहुत डिफरेंस है। ऑल्सो कीज़ में भी, ये कीज़ शायद थोड़ी सी जो मैंने अभी मंगाई है, थोड़ी सी साइज़ में शायद थोड़ी सी बड़ी है। मतलब आप कह सकते हो 102% है, अगर ये 100% है तो ब्लैक वाली मतलब पहले वाली, तो ऐसा कुछ सीन है। क्योंकि ये यहाँ लूज़ है, अब इसमें ये मैं डाल रहा हूँ तो ये थोड़ा लूज़ है, और वो बिल्कुल स्नग फिट था। तो आई गेस थोड़ा सा बड़ी है ये वाली कीज़। ऑल्सो ये इसका फिटमेंट ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा सिक्योर है, इतना लूज़ नहीं है। ये कीज़ तो ऐसे हाथ से निकल जाती हैं, ये मुझे थोड़ी टाइट लग रही है। तो आई गेस फिटमेंट का भी थोड़ा फ़र्क है। करके करके मैं कीज़ निकालता रहता हूँ और लगाता रहता हूँ, ये निकल भी बड़ी इजी रही है। ये वाइट वाली मैंने लगा के टेस्ट किया था 6 नंबर पे, तो ये निकली भी बड़ी मुश्किल से थी, और लग भी उतनी ही मुश्किल से रही है ये। तो आई गेस ये बेटर क्या बोलते हैं, फिट देंगी मुझे कीबोर्ड पे। और अगर दोबारा कभी मैं रेज आउट होके हल्क स्मैश करता हूँ अपने डेस्क पे, तो ये दिक्कत मुझे नहीं आएगी। अ, ये ऐसे उड़ के नहीं निकलेंगी सारी कीज़। ओके, कीज़ काम कर रही हैं ठीक से, एक एक करके लगाते रहते हैं। और धीरे धीरे जैसे कीज़ मैं लगा रहा हूँ वाइट वाली, तो मुझे आ, एक आउटलुक लग रहा है कि अच्छा आ सकता है, अच्छा रिस्पॉन्स मिल सकता है। मतलब एक लुक बन सकता है। अरे बहुत ढीली है भाई ये पुरानी वाली। तो अच्छा एक लुक बन रहा है, एंड सिक्योर भी बेटर है नई कीज़, तो आई गेस मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि मनी वेल स्पेंट, बट जजिंग बाय द सिचुएशन, या मनी वेल स्पेंट। ऑप्शन नहीं था कोई और, सिंगल की मुझे मिलती नहीं, एंड पूरा सेट दूसरी किसी और कंपनी का इसमें फिट होता नहीं होता वाला रिस्क मैं नहीं ले सकता था, वो भी मेरे पैसे वेस्ट ही होते। तो ये है, एक एक कीज़ निकालते रहेंगे, एक एक लगाते रहेंगे, और थोड़ा सा मैं फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा इसको, ताकि आपको बहुत देर तक ना बैठना पड़ेगा, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो यहाँ से अब मैं फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा। थोड़ा सिंबल्स का भी फ़र्क है, जैसे इसमें एक्सक्लेमेटरी मार्क नीचे है, जो कीज़ है उसमें साइड में फंक्शन ये वाले, मतलब स्पेशल कैरेक्टर्स साइड में। जो की साथ में आई थी उसमें नंबर के नीचे है, इसमें नंबर के साइड में। तो ये भी थोड़ा एक अलग लुक होगा, पर अच्छा लग रहा है यार, मतलब ठीक है, अब तोड़ फोड़ दिया कोई बात नहीं, बट ठीक लग रहा है। नुकसान होते हैं कभी कभी, शायद अच्छे के लिए। कीबोर्ड को एक मैंने नया लुक दे दिया है अपने, जो कि बढ़िया है, मतलब अच्छा लग रहा है मुझे। तो अभी तो आपको कंप्लीट होगा तब देखिएगा, बट आपको यहाँ दिख रहा होगा वाइट से ब्लैक होता हुआ, और यहाँ भी धीरे थोड़ी देर बाद ब्लैक से वाइट होता हुआ दिखेगा। देखते जाओ। बट बढ़िया है, चलेगा, अच्छा लग रहा है, सुंदर लग पा रहा है। मुझे लगा था कहीं बेकार ना लगे, बट ठीक है, सुंदर लग रहा है। वैसे मैं इसको सेटअप अपग्रेड की वीडियो के साथ डालने वाला था, बट फिर मैंने सोचा नहीं, इतना वेट नहीं कराना चाहिए, पहले कर लेना चाहिए मुझे। और जब मैं इसे पहले ही कर रहा हूँ, तो मुझे एटलीस्ट ये तो दिखा देना चाहिए। सेटअप की वीडियो में थोड़ा सा टाइम लगेगा, जो थोड़े बहुत चेंजेस किए हैं मैंने उसके बनाने में। एक्चुअली मुझे ड्रॉर लगवाना रहता है, ड्रॉर तो आ गया है, लगवाना रहता है इस टेबल में। अ, वो लग जाएगा, फिर मैं उसको कंप्लीट कर पाऊँगा। बाकी तो मैं शूट कर चुका हूँ असेंबली वगैरह, बट ड्रॉर क्योंकि थोड़ा सा डैमेज था, वो रिप्लेस हो गया है। वो हम्म, वो मुझे कारपेंटर बुला के लगाना पड़ेगा। मैं लगा सकता हूँ खुद भी, लेकिन वो रिस्क मैं नहीं लेना चाहता कि मैं डैमेज कर दूँ उसे।
बट कारपेंटर से करा लेंगे, एक बार देख लेंगे कारपेंटर कैसे करता है, तो अगली बार हमें भी आइडिया हो जाएगा। में RGB ग्लो भी अच्छा लग रहा है, मतलब ऐसा नहीं कि ब्लैक में अच्छा नहीं लगता था, पर वाइट में थोड़ा और डिफरेंट लग रहा है, और ब्राइट ज़्यादा लग रहा है मुझे, ऐसा लग रहा है शायद थोड़ा ब्राइट ज़्यादा है, लेट्स सी। और हाँ, एक और चीज़, इसका जो टेक्सचर है, पता नहीं कितना आपको दिख पाएगा, कैमरा में दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं, मुझे लगता है लाइट की वजह से दिखेगा नहीं, बट इसका टेक्सचर जो है थोड़ा क्या बोलते हैं, जैसे पाउडर कोटेड, अगर किसी को पता फिनिश कैसे होती है, तो पाउडर कोटेड फिनिश टाइप है फील। और जो की साथ में आई थी, ये स्मूथ है, ये बिल्कुल स्मूथ है, इस पर कोई टेक्सचर नहीं है एज सच। तो ये मतलब मैट है, एंड ये इसमें थोड़ा सा टेक्सचर है आपका, जैसे पाउडर कोटेड और वैसा थोड़ा ग्रैनुलर टेक्सचर है, तो आई गेस वो थोड़ा और टाइपिंग के टाइम बेटर फील और ग्रिप देगा कीज़ की। ये मेरा अजम्पशन है कि ऐसा होगा, बट लेट्स सी, जब मैं यूज़ करूँगा तभी पता चलेगा मुझे कि कुछ ऐसा डिफरेंस है कि नहीं है। फील डेफिनेटली डिफरेंट है कि प्रेस यूज़ करने का। जो स्मूथ वाला था उसमें इतना पता नहीं चलता था कि जैसे आप कुछ कीबोर्ड पे टाइप कर रहे हैं, ऐसा कुछ। इसमें ऑब्वियसली एक टेक्सचर है, तो आपको एक डिफरेंट फील मिलता है वाइल यू आर टाइपिंग। तो ये है थोड़ा सा जो कि एक और डिफरेंस है इसमें, इन कीज़ में और जो मेरी पुरानी कीज़ थी उसके अंदर। ठीक है, धीरे धीरे वाइट दिखने लग गया होगा आपको, इतना हिस्सा यहाँ का वाइट हो गया है, और ब्लैक और वाइट का डिफरेंस भी दिख रहा होगा आपको ग्लो का। कैमरा में थोड़ा इतना जस्टिस नहीं हो पाता, क्योंकि कैमरा थोड़ा सा बर्न कर देता है चीज़ों को, क्योंकि क्या बोलते हैं, लाइट का जो क्या बोलते हैं ISO है, जो हमारी आंखें जो रीड कर सकती हैं और जो कैमरा रीड करता है, उसमें बहुत फ़र्क है। कैमरा हमेशा ओवर एक्सपोज कर देता है अनटिल आपके पास बहुत ही अच्छा कैमरा हो, बहुत एक्सपेंसिव कैमरा हो, जिसका क्या बोलते हैं, कैलिब्रेशन अच्छे से किया हुआ हो। मेरा गोप्रो है, एक्शन कैमरा को रिकॉर्डिंग कैमरा की तरह यूज़ कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा आपको बेयर करना पड़ेगा इस चीज़ को। कहाँ गिरा दी ये, गिर की ऐसे की गुम करता हूँ मैं, गिरा गिरा के एक और बटन गिरा दिया। अब ढूंढता है इसको, कहाँ गया, मिल गया, डी डी की गुम हुई थी, डी। मुझे बस ये है थोड़ा सा जो लग रहा है कि कहीं ये बहुत जल्दी गंदी ना हो जाए वाइट कीबोर्ड, बस इसका थोड़ा सा वो है मुझे कि गंदा ना हो जाए। F की आ, आ चुकी है, मोस्ट इम्पोर्टेंट की F की। उस दिन लोग ज़्यादा थे नहीं स्ट्रीम पे, वरना F इन द चैट हो जाता। टेबल के कुछ अटैचमेंट्स भी मैंने मंगाए हैं, जिसके चलते मैं थोड़ा मॉनिटर दूर कर पाऊँगा अपने से ताकि जो रेज अटैक्स में होते हैं कभी कभी, उसमें मैं मॉनिटर ना फोड़ दूँ। मॉनिटर थोड़ा दूर हो पाएगा उससे, जो अटैचमेंट्स मैंने मंगवाए हैं स्मार्ट टेबल के लिए, जिसका वीडियो भी जल्दी आपके पास आपके लिए लेके आएंगे। तो वो अटैचमेंट्स के बाद थोड़ा और दूर हो जाएगा ये मॉनिटर मुझसे। एंड माइक जो है अभी यहाँ लटक रहा है, इसको मैं आप इधर से लेके आऊँगा, ताकि बार बार एडजस्ट करना पड़ता है ये, तो वो फिक्स रहेगा फिर एक जगह पे, और मेरा साउंड हमेशा सिमिलर आएगा। ऐसा नहीं होगा कभी तेज़ कभी धीरे आ रहा है, क्योंकि मैं एडजस्ट करता रहता हूँ हमेशा माइक अकॉर्डिंग टू द गेम, और कितना कीबोर्ड और माउस से मुझे पास या दूर रहना है, कि हर गेम सेम पोजीशन पे नहीं खेलता ना। FPS गेम थोड़ा क्लोज खेलते हो, देन जो क्या बोलते हैं आपके क्या बोलते हैं इनको, नॉर्मल RPGs और भी जैसे GTA वगैरह हो गए, नॉर्मल गेम्स जिसमें आपको ज़्यादा वरी नहीं करना पड़ता कि हर स्क्रीन के हर कॉर्नर पे क्या हो रहा है, और क्विक रिफ्लेक्सेस नहीं चाहिए, वो सारे गेम्स आप आराम से पीछे बैठ के खेल सकते हो। तो उसमें माइक थोड़ा मैं एडजस्ट करता हूँ, उस हिसाब से माइक भी एडजस्ट करता हूँ और सीटिंग भी एडजस्ट करता हूँ। बट एक बार जब
मैं इस टेबल को फुली, क्या बोलते हैं, ट्रिक आउट या फिर मतलब पूरे अटैचमेंट्स के साथ इसको कर दूंगा सेटअप, तब मेरे लिए इजी हो जाएगा। क्योंकि फिर हर चीज़ की पोजीशन फिक्स कर दूंगा मैं कि हाँ ये चीज़ इतनी ही दूर रहेगी मेरे से, ताकि एक और थोड़ा मैं अ, थोड़ा और क्वालिटी ऑफ लाइफ मेरा भी इम्प्रूव हो जाए, वीडियो की क्वालिटी भी थोड़ी इम्प्रूव हो जाए। मेरा फोकस हमेशा ही रहता है कि मैं अपनी वीडियोस की क्वालिटी अप करता रहूँ। क्योंकि सबको पता है यूट्यूब पे एक मेरा अकेला का चैनल है, दुनिया भर के चैनल है, और उनके पास भले ही सब्सक्राइबर हो पर हम क्वालिटी तो इम्प्रूव कर सकते हैं अपनी। तो क्वालिटी इम्प्रूव करते रहेंगे धीरे धीरे, साथ हैंड इन हैंड चलती हैं चीज़ें। सब्सक्राइबर भी आएंगे एंड हम पहले से ही ऐसी क्वालिटी देंगे कि जो लोग एक लेवल पे पहुंचने के बाद देते हैं वो मैं स्टार्टिंग से देना चाहता हूं, ताकि उसमें कोई कंप्रोमाइज़ ना हो कभी, और क्वालिटी अप ही जाए कभी भी। मतलब जो बेस लाइन लोग बनाते हैं एक कुछ अचीव करने के बाद, मैं पहले से लेके चल रहा हूँ, ताकि और नेक्स्ट लेवल ही लेता जाऊँ उसे। मेरा टारगेट है, मतलब जहाँ पे मुझे क्या कहते हैं, अ, मुझे पहुँचना है, इस एज इन क्वालिटी जो अपग्रेड मैं कर रहा हूँ उसके साथ मुझे कहाँ पे पहुँचना है, वो है डॉक्टर डिसरिस्पेक्ट। वैसा क्वालिटी एंड वैसा कुछ सेटअप मुझे एक दिन करना है अपना। जो लोग डॉक्टर डिसरिस्पेक्ट को देखते होंगे उनको पता होगा कि वो कैसा सेटअप है और किस क्वालिटी की मैं बात कर रहा हूँ। तो उस क्वालिटी वो सेटअप मुझे अचीव करना है एक दिन। लेट्स सी कब करेंगे। गेमिंग के लिए वैसा, एंड जो मेरा टेक वाला पार्ट है चैनल का, उसके लिए गोल है पहले रीच करना लाइनस टेक टिप्स का लेवल ऑफ प्रोडक्शन, एंड देन उसको बीट करना। तो ये है, ऐसे ही जैसे गेमिंग में डॉक्टर डिसरिस्पेक्ट का लेवल अचीव करना। मैं सब्स की और उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, प्रोडक्शन क्वालिटी की बात कर रहा हूँ, और फिर उसको बीट करना। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है वो मेरे से अभी बहुत आगे है, उन तक पहुँच के उन्हें बीट करने में टाइम लगेगा इन नंबर ऑफ सब्स। बस क्वालिटी धीरे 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 विद टाइम में इम्प्रूव कर सकता हूँ, मैच कर सकता हूँ एंड बीट आउट कर सकता हूँ। ये क्या बोलते हैं उसको, प्लान है एक। मैं पता है बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ इस वीडियो में मैं, आपको सिर्फ एक कीबोर्ड के कीज चेंज होते देखने थे। बट ठीक है, ये भी एक पार्ट है। इस हिस्से के लिए मैंने पूरा सेट लिया, क्योंकि यहाँ ये मेरा, ये सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ मैं, और इसी में ही एक की गायब हुई है, मतलब ये नंबर 6 की हमारी। ये आज बहुत सारी बातें हो गई चैनल के फ्यूचर के बारे में भी, और ऐसे भी रैंडम भी होता है। कभी कभी आप काम कर रहे होते हो, बहुत बातें करते हो, ये बातें आदमी खुद से भी करते हैं, मैं आप लोगों से कर रहा हूँ। मतलब ये सब चीज़ें दिमाग में चलती रहती हैं जब आप कुछ कर रहे होते हो, चलती रहती हैं आपके दिमाग में कि अब आगे क्या, अब और नया क्या, ऐसा। तो ये इतना कीबोर्ड मैंने चेंज कर दिया है, ऑलमोस्ट 60% बोलते हैं इसको। जब कोई 60% कीबोर्ड अगर आप लेते हो, आते हैं मार्केट में 60% कीबोर्ड्स भी, तो वो इतने आते हैं, इससे इतनी कीज़ ही होती हैं उसके अंदर। और ये वाइट हो चुका है, मैं थोड़ा इतने का लुक दिखा देता हूँ आपको कैसा दिख रहा है ये। तो ये ऐसा कुछ दिख रहा है डेफिनेटली। थोड़ा चमक ज़्यादा रहा है ये, क्योंकि वही जो आईएसओ की चीज़ मैंने आपको बताया उसकी वजह से, बट एक आउटलुक आपको दिख रहा होगा कि वाइट और ब्लैक का कैसा है। पेज अप को PGU लिखा हुआ है, इसमें पूरा पेज अप लिखा हुआ है, तो ऐसा है, छोटे छोटे डिफरेंस है, बट ठीक है, अच्छा है। थोड़ा और बोल्ड एक लुक मिल रहा है कीबोर्ड को, बिकॉज ऑफ द टेक्स्ट साइज एंड वाइट कलर भी। लेट्स सी। फाइनली नंबर 6 की
ये की ब्लैक में गुम हो चुकी है। इसी की वजह से लिया है मैंने पूरा ये कीबोर्ड का नया सेट कीज का। यही की है जो नहीं मिली मुझे अभी तक, भी 2 दिन से ढूंढ रहा हूँ। जो आंटी सफाई करने आती है उनको भी बोला आप देख लेना झाड़ू में मिल जाए कहीं, तो पर मिली नहीं। मतलब गायब, मिस्टर इंडिया खत्म, ऐसी हो गई है कि मिली ही नहीं भाई। तो गई कहाँ, ये समझ ही नहीं आई, उड़ के गई कहाँ, आसमान में चली गई, भगवान के पास चली गई कि मिली ही नहीं भाई। पूरी रात जिस दिन उड़ाई थी कि उस दिन ढूंढी, अगले दिन ढूंढी, उससे अगले दिन ढूंढी, पर मिली ही नहीं भाई। फाइनली कंप्लीट हुआ। अच्छा लुक है, नो डाउट, गुड लुक गुड लुक। ये शायद ये वाली कीज़ के लिए भी वाइट अगर मिल जाएगा तो देखूंगा, जी कीज़ का अलग से मिलता होगा तो। यार ये पूरा हमने यहाँ सेट रख दिया है, ये एक्स्ट्रा कीज़ थी ये सब यहाँ आ गया है। नीचे हमारा 60% का सेट है, तो पूरा सेट यहाँ आ गया। तो ये थी हमारी ब्लैक कीज़, हमारी वाइट कीज़, और यहाँ पे कीबोर्ड की कीज़ चेंज हो रही है। तो ऐसा है गाइस, ये चेंज हो चुकी हैं कीबोर्ड की कीज़, कुछ ऐसा लुक है। मैं थोड़ी ब्राइटनेस कम करके देखता हूँ तो शायद पता चले। नहीं तो वाइट अगर मैं ऑफ करूँगा तो ऐसा कुछ लुक है कीबोर्ड का, ब्लैक एंड वाइट एक थोड़ा सा लुक आ रहा है कीबोर्ड में। थोड़ा पाँच करके दिखाता हूँ, तो ये कीबोर्ड का लुक है। मैं लाइटिंग ऑन कर देता हूँ, ब्राइटनेस बढ़ा बढ़ा के। तो ये 3 लेवल ऑफ ब्राइटनेस है कीबोर्ड में। ये है, ऐसा कुछ लुक है कीबोर्ड का। ये हमारा कीबोर्ड का लुक आ रहा है ब्लैक एंड वाइट के अंदर। और अब इसका एक सिनेमैटिक वाला पार्ट मैं सेटअप टूर में डालूंगा। अब ये सेटअप ये कंप्लीट हो गया। यहाँ तक वीडियो देख के आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड बने रहे चैनल के साथ। सेटअप टूर 2.0 का वीडियो अभी लाइन में है, मतलब पाइपलाइन में है। देन एक वीडियो उससे पहले वैलोरेंट का मोन्टाज है, वो आना है। एंड छोटे मोटे अपने शॉर्ट्स भी डालना स्टार्ट करूँगा, तो ये भी होना है। तो बने रहें, कहीं ना जाएं। एंड डू शेयर इट विद योर फ्रेंड्स। बाय, टेक केयर, स्टे सेफ, स्टे होम एंड कीप रॉकिंग गाइस। उनके प्यार